हेलो एवरीवन। आज बनाते हैं सूजी और बेसन से बनने वाला बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाला नाश्ता। आप एक बार बनाओगे तो आप बार बार इसी तरीके से बनाओगे। सच में ये बहुत ही अच्छा बनता है। आप इसे टिफ़िन में भी दे सकते हो। तो चलिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधा कटोरी सूजी। ये बारीक वाली सूजी है, बारीक वाली ही हमें यूज़ करनी है। अगर आपके पास मोटी वाली है तो आप उसे पीस लीजिए। आधा कटोरी बेसन, जितना हमने सूजी ली है उतना ही हमें बेसन लेना है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हो आप एक एक कटोरी ले लीजिए। तो मिक्स कर लिया है इसे अच्छे से। आधा कटोरी बेसन और आधा कटोरी सूजी के लिए हम इसमें 2 कटोरी पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिए। तो देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। ये हरी मिर्च और लहसुन को मैंने पीस लिया था, 1.5 चम्मच वो ऐड करेंगे छोटे चम्मच से। आप चाहो तो लाल मिर्च ऐड कर सकते हो, लेकिन हरी मिर्च और लहसुन के पेस्ट से इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। एक बड़ा साइज़ का प्याज कट करके लिया है मैंने, बारीक चॉप कर लिया था। आप इसमें और वेजीज ऐड कर सकते हो। एक टमाटर ऐड कर देंगे। आप इसमें पत्ता गोभी, शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हो। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, ये मिक्स हो गया है। देखिए अब इसे बनाते हैं। तो कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया था। 2 टीस्पून हम इसमें तेल ऐड करेंगे। ये बहुत ही कम तेल में बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनता है। राई ऐड किया है थोड़ा सा, आधा छोटी चम्मच, और आधा छोटी चम्मच ज़ीरा। थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। कड़ी पत्ते को मैंने पानी में से निकाल कर धोने के लिए रखा था, इसलिए ये इस तरह से उड़ रहा है, क्योंकि उसमें थोड़ा सा पानी था। छींटे उड़ रहे हैं तेल के। और हमने जो घोल बनाकर रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। बर्तन में थोड़ा सा बेसन लगा हुआ था, उसमें पानी डालकर मैं वो भी ऐड कर दूंगी। देखिए, तो हमने कुल मिलाकर 2.5 कटोरी पानी यूज़ किया है। पहले हमने 2 कटोरी और अभी मैंने आधा कटोरी और पानी डाला है। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है। अच्छे से इसे हमें चम्मच से चलाते हुए पकाना है ताकि इसमें लम्स ना बने। तो देखिए थोड़ा गाढ़ा हो गया है। 3 से 4 मिनट हो गए थे। अभी हम और इसे 2 से 3 मिनट पकाएंगे। गैस की फ्लेम मैंने हाई कर दी है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये बहुत अच्छे से थिक हो गया है। बस इतना ही हमें इस तरह का बैटर चाहिए। गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं। तो मैंने इस थाली पर अच्छे से तेल लगा लिया है पूरा, और ये जो हमने बना कर रखा है बैटर, अब वो इस पर डालकर अच्छे से इसे फैला लेंगे। आप इसे रात में भी बना कर रख सकते हो और मॉर्निंग में उठकर इसे फ्राई करके आप टिफ़िन में भी दे सकते हो, या फिर आप इसे ऐसे ही खा सकते हो। ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अगर आप बिना फ्राई किए खाना चाहते हो तो ऐसे भी खा सकते हो फ्राई करके। ये और भी क्रिस्पी बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो रात में इस तरह से बना कर रख लीजिए और मॉर्निंग में फ्राई करके टिफ़िन में दे दीजिए। चम्मच पे मैंने थोड़ा सा तेल लगाया है ताकि वो चिपके ना, इसलिए इस तरह से हम फैला लेंगे इसे। देखिए मैंने अच्छे से इसे सेट कर लिया है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। फ्रिज में नहीं रखेंगे। अगर आप रात में बना कर रखते हो तो आप फ्रिज में रख सकते हो। इसे ऐसे ही ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स 10 से 15 मिनट हो गए। देखिए बहुत ही अच्छे से ये सेट हो चुका है। तो अब हम इसके पीसेस कट कर लेते हैं। एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, ये बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। कितनी आराम से, कितनी आसानी से देखिए ये कट रहा है, बिल्कुल बर्फ़ी जैसे। देखिए इस तरह से हम इसके बड़े बड़े, आप कोई भी मतलब शेप दे सकते हो इसे। मैं इसे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। देखिए कितने आसानी से ये कट गए हैं।
बिल्कुल भी ये नहीं चिपकते नीचे थाली पर भी। देखिए आप, मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा, बहुत ही मतलब एकदम बर्फ़ी जैसे ये हमारा बना है नाश्ता, बिल्कुल बर्फ़ी जैसे। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, शैलो फ्राई करना है हमें इसे। तो हम ये रख देंगे नाश्ता हमारा फ्राई होने के लिए इस तरह से, और 2 मिनट के बाद हम इसे पलटेंगे। 2 मिनट हमें इसे ऐसे ही फ्राई करना है। तो 2 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, इसे पलट देते हैं। डार्क कलर आने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम मैंने हाई रखी है। ये बहुत ही क्रिस्पी हो जाते हैं फ्राई करने के बाद, इसका जो टेस्ट है और दुगना हो जाता है। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से ये फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। खुशबू बहुत ही अच्छी सी आ रही है। बहुत ही टेस्टी हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ इसका फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिए कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो देखिए तैयार है हमारा गर्मा गर्म नाश्ता। तो आप भी बनाइए। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए कितना टेस्टी बना है। मैं खाकर देखती हूँ फ्रेंड्स, ये मतलब मुझसे रहा नहीं जा रहा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। बहुत ही टेस्टी बना है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल